नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टाइपिंग मित्र ऐप पर। अगर आप कोई भी टाइपिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं, जैसे मैं डीडीए जैसे की टाइपिंग करें, तो सिंपली आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, टाइपिंग मित्रा पर। ये देखिए टाइपिंग मित्रा पर, मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए टाइपिंग मित्रा वेबसाइट है, ये आपको ऊपर ये दिख रही है, ठीक है। जैसे इस पर आओगे आपको सिंपली नीचे चलना है। नीचे चलते ही आपको यहाँ पे देखिए डीडीए जैसे टाइपिंग दिख रहा है। ये देखिए डीडीए जैसे टाइपिंग, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप आ जाओगे इस पेज पे। अब यहाँ पे रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आप सिंपली पैसेज पे आ जाओगे और यहाँ पे आपको पैसेज टाइप करना है। टाइप करोगे और सबमिट करोगे, सेम एग्जैक्ट उसी फॉर्मेट में आपका रिज़ल्ट सेव हो जाएगा।